आप सब लोग तो मेरे YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि इंजन मिसिंग की कंडीशन में हम लोग को किस तरह चेक करना है कि कौन सा कोड वायर ख़राब है या तो कौन से सिलेंडर में प्रॉब्लम है। तो आप देख सकते हो दोस्तों मेरे पास में है Hyundai ओरा गाड़ी। तो इसके अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे इंजन लाइट शो कर रहा है। तो सबसे पहले मैं अपना GDS लगा लेता हूँ। GDS के अंदर मैंने इंजन को कनेक्ट कर लिया है। उसके बाद मैं ओके दूंगा। यहाँ पर ओके देने के बाद ये पूरा लाइव डेटा ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये जो हमारा सिलेंडर नंबर 4 है उसके अंदर ये काउंट में प्रॉब्लम है। ठीक है, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको GDS में भी बता देता हूँ। तो दोस्तों ये रहा हमारा DTC। तो DTC में भी सिलेंडर 4 मिसफायर डिटेक्टेड बता रहा है। ठीक है, तो इस कंडीशन में हमारा प्लग या कोड वायर में प्रॉब्लम हो सकता है।